हेलो दोस्तों, आज हम आपको शेयर करेंगे बहुत ही टेस्टी अंडे की सब्ज़ी। तो चलिए दोस्तों, रेसिपी स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हमने 4 अंडे ले लिए हैं और अंडे को हमने एक बाउल में फोड़ लेंगे। तो देखिए 4 पीस अंडे को हमने एक बाउल में फोड़ लिया है और इसको हमने इसमें डालेंगे थोड़ा सा नमक, थोड़ा सा हल्दी पाउडर और इसमें हम कटा हुआ धनिया पत्ता ऐड करेंगे और इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। चम्मच से इस तरीक़ा से हमने अच्छे से फेंट लेना है अंडे को। तो देखिए अच्छे से हमने अंडे को मिक्स कर लिया है। कंटिन्यू चलाते हुए अंडे को हमने मिक्स कर लिया। और चलिए हम कढ़ाई ले लिया है, उसमें हमने थोड़ा सा ऑयल ऐड कर देंगे। इसके बाद डालेंगे खड़ा मसाला, दालचीनी, लवंग, इलायची और हमने थोड़ा सा जीरा ऐड करेंगे और इसमें हम डाल देंगे चॉप ऑनियन हमने ऐड कर देंगे। चॉप ऑनियन हमने 2 मीडियम साइज़ के ले लिया था। तो इसको हम अच्छे से ऑनियन को ब्राउन होने तक भूज लेना है। तो अच्छे से मिक्स कर दिया है। तो चलिए दूसरा प्रोसेस हम स्टार्ट करते हैं। तो एक मिक्सी जार ले लिया है, इसमें हम ऐड कर देंगे 2 मीडियम साइज़ का टमाटर और 1 टुकड़ा अदरक और 5 से 6 अदर लहसुन हमने ऐड कर दिया है, 2 ग्रीन चिल्ली और मिक्सी जार बंद करके हमने पेस्ट रेडी कर लिया है। तो देखिए पेस्ट हमारा रेडी हो चुका है और ऑनियन भी हमारा ब्राउन हो चुका है। तो इसमें हम डालेंगे मसाले। हम डालेंगे धनिया पाउडर, मिर्ची पाउडर, नमक और हल्दी और थोड़ा सा गरम मसाला इसमें ऐड किया है। और इसको अच्छे से हमने जो पेस्ट किया था टमाटर वो हमने ऐड कर दिया है और इसको हम सभी को एक साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे हम। तो कंटिन्यू चलाते हुए इसको अच्छे से हमने मसाले को पका लेना है। तो मसाला को हमने कंटिन्यू अच्छे से पका लिया है। ऑयल देखिए हमारा सेपरेट हो चुका है। कंटिन्यू चलाते हुए तो इसमें हम थोड़ा सा पानी ऐड कर देंगे, अच्छे से पहले मिक्स कर लेंगे। तो देखिए अच्छे से हमारा मसाला भुना चुका है। तो इस टाइम में हम ऐड कर देंगे थोड़ा सा पानी ऐड कर देंगे इसमें। तो थोड़ा सा पानी ऐड करके अच्छे से हमने मिक्स कर लेना है। मिक्स करने के बाद इसको हम पकने देंगे, तब तक दूसरा हम प्रोसेस कर लेंगे। ये जब तक इसमें बॉयल आएगा जब तक हम दूसरा पैन एक ले लिए हैं, इसमें थोड़ा सा ऑयल ऐड करके चारों साइड हमने गरम कर लिया है। तो देखिए इसमें हम अंडे इसमें ऐड कर देंगे और इस तरीक़ा से हमने ऑमलेट के जैसा इसको हम इस तरीक़ा से चारों साइड। तो देखिए अच्छे से हमने इसको चारों साइड इस तरीक़ा से हमने कर लेना है। गैस को स्लो रखेंगे और इस तरीक़ा से हमने अंडे को इसको हम अभी हम हल्के से मोड़ देंगे इस तरीक़ा से। देखिए तो हमने अंडे को इस तरीक़ा से हमने मोड़ दिया है। एक बार और मोड़ देंगे हम इसी तरीक़ा से। देखिए पूरा पकने नहीं देंगे, थोड़ा सा जब पक जाएगा तो इस टाइम में मोड़ देंगे हम। इसको हम देखिए अच्छे से हमने पका लिया। इसको हम 3 पीस में कट कर लेंगे। 3 पीस 2 पीस आप कैसा भी कट कर सकते हैं। तो हमने 3 पीस में इसको कट कर लिया इसी तरीक़ा से हमने। तो देखिए अच्छे से हमारा ऑमलेट फ्राई हो चुका है अंडे। तो सभी को अभी हमने एक बार पलट दिया है और इसको थोड़ा अच्छे से हमने पका लेना है इसको। तो देखिए अच्छे से हमारा पक चुका है। तो इसको अभी हम निकाल लेंगे प्लेट में। तो चलिए प्लेट में हमने सभी को निकाल लिया है और दूसरे को भी हम इसी तरीक़ा से हमने अच्छे से बना लिया है। तो देखिए ग्रेवी भी हमारा अच्छे से रेडी हो चुका है। तो इसमें हमने अभी ऐड कर देंगे अंडे को और अच्छे से हमने मिक्स कर लेना है। कम टाइम में अच्छे से करी बन के रेडी हो जाएगा दोस्तों। इस रेसिपी को आप लोग ज़रूर ट्राई करें। तो दोस्तों वीडियो अच्छा लगा तो लाइक, कमेंट और आप लोग चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। कमेंट करके ज़रूर बताएं कैसा लगा रेसिपी हम
आपको। तो इस तरीक़े से आप ज़रूर ट्राई करें। धनिया पत्ता हमने थोड़ा ऐड कर दिया है और इसको हम गैस को बंद कर देंगे। तो देखिए हमारा अंडे करी बन के रेडी हो चुका है।